दोस्तों, अगर हम दुनिया के सबसे बड़े पक्षी के बारे में सोचते हैं तो हमें शुतुरमुर्ग ही याद आता है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दुनिया का सबसे बड़ा अंडा शुतुरमुर्ग का ही होता है, जिसकी अंडे की लंबाई लगभग 18 सेंटीमीटर तक होता है। बस इतना ही नहीं, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शुतुरमुर्ग धरती पर अकेला ऐसा जानवर है जिसकी आंखें उसके दिमाग से बड़ी होती हैं। शुतुरमुर्ग की आंखें 2 इंच तक लंबी और बड़ी होती हैं और यही बात शुतुरमुर्ग को बाकी पक्षियों से अलग बनाती है। गाइज, आपको शुतुरमुर्ग के बारे में क्या लगता है? कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपको फैक्ट वीडियो देखना अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।